आइए हम एक और आयुर्वेदिक अचूक अनुभूत और असरदार नुस्खे पर चर्चा करेंगे। इसमें आपको बहुत ही सामान्य सी 5 चीज़ें मिलानी हैं। नंबर 1, वंशलोचन, जो बांस के पेड़ों के अंदर का एक पाउडर होता है। दूसरा, दालचीनी, सब जानते हैं। तीसरा, पीपली। चौथा, इलायची। और पांचवा, मिश्री। इन पांचों चीज़ों को आप मिलाएं और इनका पाउडर बनाकर रख लें। इस पाउडर को आप सुबह शाम आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच ये पाउडर मिलाकर चाटें। छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्गों तक इसका इस्तेमाल कराएं। इसमें कैल्शियम बहुत अच्छी और बहुत भारी मात्रा में पाया जाता है। सूजन कम करता है, श्वास नली को और पाचन तंत्र को सुचारू बनाए रखता है और बहुत अच्छी खुशबू इस पाउडर से आपको मिलेगी। जुकाम, खांसी, बुखार, मंदा बुखार, हथेली तलवों में जलन, ये सब चीज़ों में भी फ़ायदेमंद है। इसे यदि और कारगर आप बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी मात्रा में गोदंती भस्म और अबरक भस्म भी मिलाएं। उसके बाद ये और ज़्यादा असरदार बन जाता है। अन्यथा ये पांचों चीज़ें तो आप मिलाकर रखें ही रखें और इसका सेवन कीजिए, क्योंकि आयुर्वेद परमपिता परमात्मा द्वारा दी गई हमें सुंदर सौगात है। इस सौगात का हम और आप अवश्य लाभ उठाएं और समुद्र मंथन से, जब समुद्र मंथन हुआ और उससे जब धन्वंतरी भगवान उत्पन्न हुए तो उन्होंने कलश, जो आयुर्वेदिक कलश हमें दिया, उस कलश में ये तमाम औषधियाँ, आयुर्वेदिक औषधियाँ, जड़ी बूटियाँ हमें दी, जो आचार्य चरक और आचार्य सुश्रुत आदि ने इनका ज्ञान दिया। हम ऋषि मुनियों की धरा भारत देश में रहते हैं और आप नहीं जानते कि हमारे यहाँ की औषधियाँ विदेशों में भी इस्तेमाल की जाती हैं। तो हम इनका सेवन करें, इनसे लाभ उठाएं। किसी भाई को कोई मात्रा में कुछ पूछना हो तो वो निसंकोच हमें मैसेज करके या कमेंट बॉक्स के माध्यम से या जैसे भी सलाह ले सकते हैं। हम सन 1983 से अब तक इस आयुर्वेदीय सेवा के सफ़र में केवल जन सेवा के लिए समर्पित हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि विश्व के सभी भाई बहन सदैव सुखी हों, स्वस्थ हों। जय धन्वंतराय नमः।